अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आज T20 वर्ल्ड कप 2021 का अहम तरीन मैच दुबई में शुरू होगा, जो कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे, जबकि मकामी वक्त यानी दुबई के वक्त के मुताबिक शाम 6 बजे शुरू होगा। ये मैच दोनों टीमों के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। जो मैच जीतेगी वो पॉइंट्स टेबल पर टॉप पोजीशन पर बराजमान रहेगी। पाकिस्तान टीम पहले ही टॉप पोजीशन पर मौजूद है, जबकि अफगानिस्तान दूसरे नंबर पर है। इसके अलावा बात करेंगे आज के मैच की, जो मौसम की प्रेडिक्शन है कैसी है, बारिश होने का कितने % इम्कान है, और इसके अलावा नमी क्या रहेगी, दर्जा हरारत क्या रहेगा, स्विंग होने के कितने चांसेस हैं, पिच रिपोर्ट कैसी है, और इसके अलावा आसिफ अली और इमाद वसीम की इंजरी के हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं उसके बारे में क्या अपडेट है, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा आपको बताऊंगा शोएब अख्तर और नुमान नियाज़ का जो मामला था उसके हवाले से इंक्वायरी कमेटी का जो फैसला आया, जिन्होंने दोनों को यानी नुमान नियाज़ को भी और शोएब अख्तर को भी ऑफ ईयर कर दिया जब तक ये इंक्वायरी मुकम्मल नहीं हो जाती। इस पर शोएब अख्तर का सख्त रद्द-ए-अमल आया है और जो इंक्वायरी कमेटी का फैसला है वो भी इंतहाई मज़ाक़ा खेज़ है। ये जाने ना जाने वाकई ऐसे कौन से लोग बैठे हुए हैं जो कि ऐसा फ़ैसला सादर कर रहे हैं, इस पर बात करेंगे इस रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मैच के हवाले से, जहां पर जो बारिश का इम्कान है वो सिर्फ 10% बताया गया है और जो दर्जा हरारत होगा वो 23 से 34 सेंटीग्रेड रहेगा। इसके अलावा जो हवा में नमी का तनासुब है वो 44% बताया गया है, जिसका वाज़ेह मतलब ये है कि गेंद स्विंग होगी। और पिच के मुतल्लिक ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि यहाँ पर एक अच्छा टोटल बन सकता है। ये शारजा और अबूधाबी के मुकाबले में शानदार और अच्छी पिच है। यहाँ पर निस्बतन बेहतर स्कोर बन सकता है, यानी 180-190 रन भी बन सकता है पहले बैटिंग करते हुए। और दुबई का जो रिकॉर्ड है यहाँ पर अब तक खेले गए तमाम मैचेस में, जो कि T20 वर्ल्ड कप 2021 के मैचेस हैं, वहाँ बाद में बैटिंग करने वाली टीमों को फतह मिली है, जिसका वाज़ेह मतलब यही है कि टॉस जीतने वाली टीम पहले फील्डिंग करने का फैसला करेगी और टारगेट चेस करने की हिकमत अमली इख्तियार करेगी। और इसके अलावा आपको बताऊं कि यूएई में पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो रिकॉर्ड है वो इंतहाई शानदार है। अफगानिस्तान की टीम वहां पर सबसे ज़्यादा 27 T20 इंटरनेशनल मैचेस जीतने वाली दुनिया की वह टीम है, और पाकिस्तान टीम 23 फतवात के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद है। यानी पाकिस्तान और अफगानिस्तान दो ही ऐसी टीमें हैं जो कि यूएई की कंडीशन में 20 से ज़्यादा T20 इंटरनेशनल मैचेस जीतने का एजाज़ रखती हैं। लेकिन ये बात भी अपनी जगह अहमियत की हामिल है कि अफगानिस्तान ने जो 27 मैचेस जीते हैं उनमें तमाम के तमाम जो कामयाबियां हैं वो एसोसिएट टीमों या फिर जिम्बाब्वे के खिलाफ हैं, यानी टॉप टीम के खिलाफ अब तक उन्होंने वहां पर एक भी फतह हासिल नहीं की है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने वहां जितनी भी कामयाबियां हासिल की हैं वो टॉप टीमों के खिलाफ हासिल की हैं, जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो ज़्यादा अहमियत का हामिल है बानिस्बत अफगानिस्तान के। और इसके अलावा ये खबरें भी सामने आ रही हैं, कुछ चैनल्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, ये अफवाहें फैला रहे हैं कि इमाद वसीम और आसिफ अली इंजरी की वजह से आज का मैच नहीं खेल सकेंगे। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। अगर ऐसी कोई बात होती तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, जो हमारे साथियों का एक व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें लाजमी अपडेट देता है। मामूली सी बात होती है वो अपडेट दी जाती है। इस हवाले से कोई अपडेट नहीं आई है फ़िलहाल अब तक, इसलिए अगर कोई ऐसी बात कर रहा है तो वो महज अफवाह है, क्या सराई है, ऐसी फ़िलहाल कोई बात सामने नहीं आई। और अब तक की इतलात के मुताबिक प्लेइंग 11 जो पाकिस्तान की गुज़िश्ता 2 मैचों में रही थी वही खेलेगी अफगानिस्तान के खिलाफ। और इसके अलावा बात करेंगे शोएब अख्तर और नुमान नियाज़ का जो तनाज़ा हुआ उसके बारे में। जो इंक्वायरी कमेटी ने रिपोर्ट दी है और जो फैसला दिया है वो इंतहाई अहमखाना कह सकते हैं उसको, कि उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जब तक इंक्वायरी चल रही है शोएब अख्तर और नुमान नियाज़ ऑफ ईयर रहेंगे। ये बात इंतहाई हैरान कुन है, क्योंकि शोएब अख्तर जब पहले ही इस्तीफ़ा दे चुके हैं तो फिर उनको ऑफ ईयर कैसे किया जा सकता है। और शोएब अख्तर ने भी इस बात पर अपना रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि मैंने मिलियंस लोगों के सामने ऑन ईयर इस्तीफ़ा दिया और कहा कि पीटीवी स्पोर्ट्स से इस्तीफ़ा दे रहा हूं तो मुझे फिर ऑफ ईयर करने का जवाज़ क्या तुक बनती है। और ये भी कहा कि पीटीवी में ना जाने कैसे लोग बैठे हुए हैं जो ऐसे फैसले कर रहे हैं। वाकई ये फैसला हैरान कुन है। लेकिन दूसरी जानिब नुमान नियाज़ के हवाले से भी खबरें आ रही हैं, उनकी हमायत में लोग बोल रहे हैं, जो कि इंतहाई हैरान कुन बात है। इनमें अमूमन वो लोग हैं जिन्होंने अपनी सीवीज़ जमा कराई हुई हैं नुमान नियाज़ को और वो उनकी कुर्बत हासिल करना चाह रहे हैं और ऐसे ऐसे जवाब पेश कर रहे हैं जो इंतहाई हैरान कुन है। कहा कि शोएब अख्तर साहब जो हैं वो पीटीवी स्पोर्ट में काम आ रहे थे, दीगर टीवी चैनल्स को भी टाइम दे रहे थे, जबकि ये मुआहदे के खिलाफ था, जबकि 11 लाख पर मंथ वो ले रहे थे, पाकिस्तान पीटीवी स्पोर्ट्स से ले रहे थे। लेकिन इसके बावजूद वो दीगर टीवी चैनल्स पर बातचीत कर रहे थे। ये बातें देखें, ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो असूली बातें हैं जिस पर शो कास्ट नोटिस देना चाहिए था। ये बिल्कुल अलग टॉपिक है, लेकिन बदतमीज़ी करना और उनको ऑन ईयर शो में ये कहना कि आप चले जाओ, ये अलग चीज़ है। ये इसका दिफा नहीं किया जा सकता। शोएब अख्तर की मैं खुद भी बहुत ज़्यादा तनकीद करता रहा हूँ। उनकी कुछ ऐसी बातें होती हैं जिन पर तनकीद बनती है और हर तनकीद की जाती है,
लेकिन जो चीज़ हकीकत है वही बात बयान करनी चाहिए, ना कि आप जानिबदारी का मुजाहरा करें। इस मामले में नुमान नियाज़ बिल्कुल गलत कसूरवार हैं, उनको सज़ा देनी चाहिए। यहाँ तक कि उन्हें ना सिर्फ मुअत्तल करना चाहिए बल्कि हमेशा के लिए PTV स्पोर्ट से बाहर कर देना चाहिए। और इसके साथ ही ये मुख्तसर रिपोर्ट यहीं पर ख़त्म करते हैं। आने वाली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।